आज मैं पहचानता हूँ। आज मैं पहचानता हूँ राशियाँ, नक्षत्र, ग्रहों की गति, कुग्रहों के कुछ उपद्रव भी, मेखला आकाश की। जानता हूँ मापना दिनमान, समझता हूँ अयन विश्वर, सूर्य के धब्बे, कलाएं चंद्रमा की, गति अखिल इस सौर मंडल के विवर्तक की। और इन सब से परे मैं सोचता हूँ, जरा कुछ कुछ भांपने सा भी लगा हूँ इस गहन ब्रह्मांड के अंतस्थ विधि का अर्थ रे कितनी निरर्थक, वंचना की मोह स्वर्णिम यह यवनिका, यह चटक तारों सजा फूहड़ नीलज आकाश। अर्थ कितना उभर आता था अचानक, अल्पतम भी तारिका की चमक को जब देखते ही मैं तुरंत निशब्द तुलना में तुम्हारे कुछ उनींदे लोचनों की युगल जोड़ी कर लिया करता था। कभी था याद। असाध्य वीणा। आ गए प्रियंवद, केश कंबली गुफा गे। राजा ने आसन दिया, कहा, कृतकृत्य हुआ मैं तात, पधारे आप। भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लग टिक गईं प्रियंवद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्रकीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तर से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करिशुंडों सी डालें हिमवर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक, उसकी गंध प्रवण शीतलता से फण टिका नागवासुकी सोता था। उसी किरीटी तर से वज्रकीर्त ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई, साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारत दर्पचूर, कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंवद, लो यह सम्मुख रही तुम्हारे वज्रकीर्ति की वीणा, यह मैं, यह रानी, भरी सभा, यह सब उदग्र पर्युत्सुक जन्माद प्रतीक्षमान। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया। वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच कर के प्रणाम स्पर्श छुअन से छुएता। धीरे बोला, राजन, पर मैं तो कलावंत हूं नहीं, शिष्य साधक हूं, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। प्राचीन किरीटी तरु, अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंवद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य साधक ने उठा, गोद में रख लिया। चुप हो गया प्रियंवद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया। धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियंवद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य? पर उस पंडित सन्नाटे में
मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा, नहीं स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारवाद्य के सम्मुख आवे। पर उस पंडित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा, नहीं स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे। कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फन पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिर कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्त्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नितरूप संवारा। कितनी बरसातों कितने खग्योतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनकत मंगल गान सुनाए। साँझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा काकले डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय। ओ व्याकुल मुखरित बंध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष तब संयुत निर्वाक। कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को। किस स्पर्धा से हाथ करे आघात छीनने को तारों से, एक चोट में वह संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर। तेरे दोलन की लोरू पर झूमी मत मन, तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू, तेरी लय पर मेरी सांसें भरें पुरें रीतें विश्रांति पाएं। गातू यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्मभरित रसवद। तू गा, मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा स्मृति का श्रुति का। तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है, बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौंके खग शावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कोहरे में छनकर आती पर्वती गांव के उत्सुक ढोलक की थाप, गडरिये की अनबनी बांसुरी, कटफोड़े का ठेका, फुलसुंगनी की आतुर फुलकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का क्रिंकार, कांध लंबी टिट्टिम की, पंख युक्त सायक सी हंस बलाका, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मत्त पतंग की जहां तहां टकराहट, जल प्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकुल चातक की झंकार पुरों की यति में, कूंजों का क्रेंकार, कांध लंबी टिट्टिब की, पंख युक्त सायक सी हंस बलाका, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मद पतंग की जहां तहां टकराहट, जल प्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में, संस्कृत की साए साए। हाँ मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो युद्ध, घर घराट बढ़ती वहिया की,
रेतीली कगार का गिरना छप छड़ा, संझा की फुफकार तप्त पेड़ों का अर्राकर टूट टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तरी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐंठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज अनगूंज, सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें, गर्जन घुरघुर चीख भूख हुक्का चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित जल पंछी की चाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप धीर, अचंचल धीर ताप भैंसों के भारी खुर की। मुझे स्मरण है ओझक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौंकी सी सहरन, और दोपहरी में जब घास फूस अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियां असंख्य झूमती करती हैं गुलजार, उसे लंबे विलमे क्षण का तंद्रालस ठहरा, और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निसंख्य सवत्सायुति माताओं के आशीर्वाद, उस संध्य निमिष की पुलकन लिए मान। मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे सो वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूँ, सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लिए मान। मैं नहीं नहीं मैं कहीं नहीं, ओरे तरु ओ वन ओ स्वर संभार नाद में संस्कृति ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अकिंचनता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छा ले ओ शरण्य, मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबो ले, आह मुझे भुला तू उतर बीन के तारों में अपने से गा, अपने को गा, अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में फले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध, अपने छाया तब वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे, तू गा तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो तू आ, तू हो तू गा तू गा। राजा जागे, समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा, किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता जालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई, रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया, अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू जिसमें सोया है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभा में। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यश काय वरमाला लिए गाती थी मंगल गीत, दुंदुभी दूर कहीं बजती थी, राजमुकुट सहसा हल्का हो आया था मानो हो फूल शिरीष। दुंदुभी दूर कहीं बजती थी, राजमुकुट सहसा हल्का हो आया था मानो हो फूल शिरीष का। ईर्ष्या महदाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े से झर गए, निखर आया था जीवन कंचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध कह गई, तुम्हारे ये मणिमाणिक कंठहार पटवस्त्र मेखला किंकिण सब अंधकार के कण हैं, ये आलोक एक है प्यार अनन्य, उसी की विद्युलता घेरती रहती है रसभार मेघ को,
थिरक उसी की छाती पर उसमें छिप कर सो जाती है आश्वस्त, सहज विश्वास भरी। रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन, इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनन, उसे बटली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सूंधी खुदबुद। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल ग्राहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की समचोटे, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपन, बटिया पर चमरौंधे की रुंधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मीड़ से बहते जल की छुलछुल। इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल, इसे संझा गोधूली की लग टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद। इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तिरे छिपे जागे, हो रहे वंशवद स्तब्ध। यत्ता सबकी अलग अलग जागी, संगीत हुई पा गई विलय, वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल, जनता बेहवल कह उठी धन्य हे स्वरजित, धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा माँ हट जाए पीठ से दुलराती, उठ खड़ा हुआ। बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी, महाशून्य, वह महामौन, अविभाज, अनाप्त, अद्रवित, अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियंवत केश कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यो मेरी वाणी भी मौन हुई। हरी घास पर क्षण भर, आओ बैठें इसी ढाल की हरी घास पर। माली चौकीदारों का यह समय नहीं है, और घास तो अधुनातन मानव मन की भावना की तरह सदा बिछी है। हरी न्योतती कोई आकर रौंदे, आओ बैठो तनिक और सटकर, कि हमारे बीच स्नेह भर का व्यवधान रहे। बस नहीं दरारें सभ्य शिष्ट जीवन की। चाहे बोलो, चाहे धीरे धीरे बोलो, स्वगत गुनगुनाओ, चाहे चुप रह जाओ। हो प्रकृतस्थ, तनोमत कटी छटी उस बाढ़ सरीखी। नमो, खुल खिलो, सहज मिलो, अंतः स्मित, अंतः संयत हरी घास सी। क्षण भर भुला सके हम नगरी की बेचैन बुदकती गड्ढ मड्ढ अकुलाहट, और न माने उसे पलायन। क्षण भर देख सके आकाश, धरा, दूरवा, मेधाली, पौधे, लता डोलती, फूल, झरे पत्ते, तितली, भुनगे, भुनकी पर पूंछ उठाकर इतराती छोटी सी चिड़िया, और न सहसा चोर कह उठे मन में, प्रकृतिवाद है स्खलन, क्योंकि युग जनवादी है।
क्षण भर हम न रहे रहकर भी सुने गूंज भीतर के सूने सन्नाटे में किसी दूर सागर की लोल लहर की, जिसकी छाती की हम दोनों छोटी सी सिहरन है, जैसे सीपी सदा सुना करती है। क्षण भर लय हूं मैं भी तुम भी, और न सिमटे सोच कि हमने अपने से भी बड़ा किसी को अपर क्यों माना। क्षण भर अनायास हम याद करें तिरती नाव नदी में, धूल भरे पथ पर आषाढ़ की भवक झील में साथ तैरना, हंसी अकारण खड़े महावट की छाया में, वदन घाम से लाल स्वेद से जमी अलग लट, चीड़ों का वन साथ साथ दुलकी चलते दो घोड़े, गीली हवा नदी की फूले नथने भर्राई सीटी स्टीमर की, खंडहर ग्रथित अंगुलियां बांसे कामद ढाकिए के पैरों की चाप, अधजानी बबूल की धूल मिली सी गंध। कि हम नहीं रहेंगे। हमने शिखरों पर जो प्यार किया, घाटियों में उसे याद करते रहे, फिर तलहटियों में पछताया किए कि क्यों जीवन यूं बर्बाद करते रहे। पर जिस दिन सहसा आ निकले सागर के किनारे, ज्वार की पहली ही उत्ताल तरंग के सहारे पलक की झपक भर में पहचाना कि यह अपने को करता जो माना, यही तो प्रमाद करते रहे। शिखर तो सभी अभी हैं, घाटियों में हरियालियां छाई हैं, तलहटियां तो और भी नई बस्तियों में उभर आई हैं, सभी कुछ तो बना है, रहेगा। एक प्यार ही को क्या नश्वर हम कहेंगे, इसलिए कि हम नहीं रहेंगे। नदी के द्वीप। हम नदी के द्वीप हैं। हम नहीं कहते कि हमको छोड़कर स्रोतस्विनी बह जाए, वह हमें आकार देती है। हमारे कोण, गलियां, अंतरीप, उभार, सैकतकूल सब गोलाइयां उसकी गढ़ी हैं। माँ है वह, है इसी से हम बने हैं। किंतु हम हैं द्वीप, हम धारा नहीं हैं। स्थिर समर्पण है हमारा, हम सदा के द्वीप हैं स्रोतस्विनी के, किंतु हम बहते नहीं हैं, क्योंकि बहना रेत होना है। हम बहेंगे तो रहेंगे ही नहीं, पैर उखड़ेंगे, प्लवन होगा, ढहेंगे, सहेंगे, बह जाएंगे, और फिर हम चूर्ण होकर भी कभी क्या धार बन सकते। रेत बनकर हम सलिल को तनिक गंदला ही करेंगे, अनुपयोगी ही बनाएंगे। द्वीप हैं हम, यह नहीं है शाप, यह अपनी नियति है। हम नदी के पुत्र हैं, बैठे नदी के क्रोण में, वह बृहद भूखंड से हमको मिलाती है, और वह भूखंड अपना पितर है। नदी तुम बहती चलो, भूखंड से जो दाय हमको मिला है, मिलता रहा है, मांझती संस्कार देती चलो। यदि ऐसा कभी हो तुम्हारे आह्लाद से या दूसरों के किसी स्वैराचार से, अतिचार से, तुम बढ़ो, प्लावन तुम्हारा घर घराता उठे। यह स्रोतस्विनी ही कर्मनाशा, कीर्तिनाशा, घोर काल प्रवाहिनी बन जाए तो हमें स्वीकार है वह भी। उसी में रेत होकर फिर छनेंगे हम, जमेंगे हम, कहीं फिर पैर टेकेंगे, कहीं फिर भी खड़ा होगा नए व्यक्तित्व का आकार। मातः उसे फिर संस्कार तुम देना। साम्राज्ञी का नैवेद्य दान। हे महाबुद्ध, मैं मंदिर में आई हूँ रीते हाथ, फूल मैं ला न सकी। औरों का संग्रह तेरे योग्य न होता, जो मुझे सुनाती जीवन के विह्वल सुख क्षण का गीत, खोलती रूप जगत के द्वार जहाँ तेरी करुणा बुनती रहती है, भव के सपनों क्षण के आनंदों के रहसूत्र अविराम।
उस भोली मुग्धा को कंपती डाली से विलगा न सकी। जो कली खिलेगी जहां खिली, जो फूल जहां है, जो भी सुख जिस भी डाली पर हुआ पल्लवित पुलकित, मैं उसे वहीं पर अक्षत अनाघ्रात अस्पृष्ट अनाविल हे महाबुद्ध अर्पित करती हूँ तुझे। वहीं वहीं प्रत्येक भरे प्याला जीवन का, वहीं वहीं नैवेद्य चढ़ा अपने सुंदर आनंद निमिष का तेरा हो। हे विगतागत के वर्तमान के पद्म कोश, हे महाबुद्ध तेरा हो। सागर के किनारे तनिक ठहरूं, चांद उग आए तभी जाऊंगा वहां नीचे, कसमसाते रुद्ध सागर के किनारे। चांद उग आए, न उसकी बुझी फीकी चांदनी में दिखें शायद वे दहकते लाल गुच्छ बुरूस के जो तुम हो। न शायद चेत हो मैं नहीं हूं वह डगर गीली दूब से मेदुर, मोड़ पर जिसके नदी का कूल है, जल है मोड़ के भीतर घिरे हो बाह में जो गुच्छ लाल बुरूस के उत्फुल्ल। न आए याद मैं हूं किसी बीते साल के सीले कैलेंडर की एक बस तारीख जो हर साल आती है। एक बस तारीख अंकों में लिखी ही जो न जावे, जिसे केवल चंद्रमा का चिन्ह ही बस करे सूचित। बंक आधा शून्य, उल्टा बंक काला वृत्त, यथा पूनो तीज तेरस सप्तमी, निर्जला एकादशी या अमावस्या। अंधेरे में ज्वार ललकेगा, व्यथा जागेगी, न जाने दीख क्या जाए जिसे आलोक फीका सोख लेता है। तनिक ठहरूं, कसमसाते रुद्ध सागर के किनारे तभी जाऊं वहां नीचे, चांद उग आए। सवेरे उठा तो धूप खिलकर छा गई थी और एक चिड़िया अभी अभी गा गई थी। मैंने धूप से कहा, मुझे थोड़ी गरमाई दोगी उधार? चिड़िया से कहा, थोड़ी मिठास उधार दोगी? मैंने घास की पत्ती से पूछा, तनिक हरियाली दोगी तिनके की नोक भर? शंख पुष्पी से पूछा, उजास दोगी किरण की ओक भर? मैंने हवा से मांगा थोड़ा खुलापन, बस एक प्रश्वास, लहर से एक रोम की सिहरन भर उल्लास। मैंने आकाश से मांगी आंख की झपकी भर असीमता उधार। सबसे उधार मांगा, सबने दिया। यो मैं जिया और जीता हूँ, क्योंकि यही सब तो है जीवन। गरमाई, मिठास, हरियाली, उजाला, गंधवाही, मुक्त खुलापन, लोज उल्लास, लहरित प्रवाह और बोध भव्य निर्व्यास निसीम का, ये सब उधार पाए हुए द्रव्य। रात के अकेले अंधकार में सपने से जाना, जिसमें एक अनदेखे अरूप ने पुकार कर मुझसे पूछा था, क्यों जी, तुम्हारे इस जीवन के इतने विविध अनुभव हैं, इतने तुम धनी हो, तो मुझे थोड़ा प्यार दोगे उधार, जिसे मैं 100 गुने सूद के साथ लौटाऊंगा, और वह भी 100 बार गिन के जब जब मैं आऊंगा। मैंने कहा, प्यार उधार? स्वर अचकचाया था, क्योंकि मेरे अनुभव से परे था ऐसा व्यवहार। उस अनदेखे अरूप ने कहा, हाँ, क्योंकि ये ही सब चीजें तो प्यार हैं। यह अकेलापन, यह कुलाहट, यह असमंजस, अचकचाहट, आर्त अनुभव,